अगर आप रील या कंटेंट वीडियो बनाते हैं और ऐसे साउंड इफेक्ट्स बनाना चाहते हैं तो ये दो फ्री वेबसाइट है जो आपके बहुत काम आएगी। पहली ये है myinstant.com। यहाँ पर आपको हर सिचुएशन में यूज करने वाली साउंड इफेक्ट्स मिल जाएगी और आप इन्हें फ्री में डाउनलोड भी कर सकते हो। दूसरी ये है getyarn.io। यहाँ पर आप कोई भी फ्रेज डालोगे तो ये आपको पूरे इंटरनेट से उसके रिलेटेड वीडियो ढूंढ के दे देगा, जिसको बाद में आप अपने वीडियो में यूज कर सकते हो। ऐसी और टिप्स के लिए आप राज टेक को फॉलो कर सकते हो और लाइक भी कर सकते हो।